हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है झांसी और क्लीनिंग सर्विस में। आज हम रिव्यू करके दिखाएंगे आपको प्रेशर वॉशर का, जो कि हमने यहाँ लोकल मार्केट से लिया हुआ है। और आपको पूरा सेट करके इसको चला के दिखाते इसका कैसा क्या प्रेशर है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और पूरा रिव्यू जरूर देखिएगा। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें